लहरों की तरह केक रो हो पला तो केक होगा पुnya mah duta केक पला गिफ्ट बाज पदे Amen. Cake. Pipi kuja Dili jate kamu kya puli ya. Si Sol si Sutradara lagi 17 November 2024 si माने सोल हंजा होता सबको हिंदी भी बोलेगा सब आने वाला को धन्यवाद ना आज का दिन में जो हमारे बच्चा के लिए नामकरण में विटनेस आए ना सबको धन्यवाद। और ये मेरा 5 नंबर है 4 बेटी के बाद ये एक बेटा मेरा बहुत खुश है। तो नाम भी ऐसा था एक्चुअली हम चिप्स रखेगा सोचा चिप्स रखने से क्या होता है फिर हम दावता कोई फिर नॉन ट्रैवल नाम ना पड़ जाए ना तो इसलिए हम अपना चॉइस है मतलब उसका पिताजी भी दिया था सोमिन बोल के ना तो फिर हम सोचा इसका निर्मिन का नाम सोमिन वो भी लिखी है निर्मिन से रिलेटेड कामिन रखेगा ना ये निर्मिन मतलब इन्हें हंसना है और कामिन मतलब देखना है तो उसी हिसाब से नाम में भी सुनने भी अच्छा है मीनिंग भी अच्छा है और प्लस नाम भी ट्रैवल नाम है ना तो इसीलिए हमको कामिन नाम रख रहे हैं आज से। तो सबका विटनेस में हम सबको आज बता रहे हैं मेरा बेटा का नाम काबा कामिन तो केक काट रहा है बे ono petan tu ta dukla ada mah bayi be tu ta dukla papa sangga उसको तो सिर्फ खाना ही खाना है बे पूरा पेटू सर दनम का 6 तारीख में जन्म दिया था तो फिर नबी के तो उस दिन टूट गया तो उस दिन नाम रखने का बात था तो उस दिन हम लोग पता इसका जोंडिस हो गया मैंने जोंडिस में तो जोंडिस जाने में 3 दिन चला गया तो ऐसा कि कल फ्री था कल 17 दिन करेंगे फिर 17 दिन जो कभी किसी के लिए अच्छा होता है खराब होता है इसलिए सोच के नहीं फ्रेश